सामर सामर देखे थे और घूमे थे। सामर है, सामर है, हड्डी, सींग देखो, सींग कैसा है। देखो यार उधर है यार, इधर ही दूर से अगर हेड में मेल फीमेल पहचानना हो तो जिनके ऊपर सिंग नजर आ रहे हैं वो मेल होते हैं और बिना सिंग वाले फीमेल होते हैं। इस तरीके से एकदम मेल फीमेल पहचान सकते हैं। हाँ